इसका फील लूज छोड़ो। छोड़ो। लूज। चिन रखो। एक सांस भरो बड़ी बाहर। पुनः लूज और ढीला, फिर से ढीला। बड़ी सांस भरे बाहर। सांस भरे बाहर। मेरी तरफ चेहरा करे करो। फिर से छोड़ो। ये पैर सीधा नहीं हो पा रहा ना, इतना मूवमेंट करने में दर्द है। हाँ बहुत है या थोड़ा? नहीं है बहुत इधर। ओके, तू छोड़ दो। लूज, फिर से लूज। लूज, लूज छोड़ो। सर उठाए, छोड़ दो। लूज, एक बड़ी सांस भरे बाहर। फिर से बाहर। लूज, लूज छोड़ना है। लूज, बस छोड़ो। स्टिफ, लूज, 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 लूज। उधर क्या नाम है आपका? अक्सर आप कहाँ से? हम नासिक से।
और क्या प्रॉब्लम था? L4, L5 और S1 में डिस्क बल्ज था। ओके। जब हमने फर्स्ट सिटिंग किया जी। तो फर्स्ट सिटिंग में आपको कैसा महसूस हुआ? फर्स्ट सेटिंग में 30% से ज़्यादा रिलीफ हो गया। और सेकंड में? सेकंड में 50% से ज़्यादा हो गया। अच्छा, उसके बाद थर्ड सेशन भी हमारा हुआ? हाँ, थर्ड सेक्शन भी हुआ। थर्ड सेशन में कितना रिलीफ हुआ? बहुत ज़्यादा रिलीफ, हर बार 20-25% रिलीफ होता गया। अच्छा, आज हमारा कितवा सेशन है? हाँ, ये 5th सेटिंग है। 5वां सेशन है। हाँ। तो 5वां सेशन आज कंप्लीट होने के बाद कितना आपको रिलीफ महसूस हो रहा है? बहुत ज़्यादा रिलीफ है, 80-90% रिलीफ हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। ओके। आप पहले खड़े सकते थे, चल सकते थे? नहीं, पहले हम एक साइड हो गए थे पूरा, हाँ। झुक गए थे और खड़े रहने में बहुत सारी दिक्कत आती थी, चलना बिल्कुल नहीं आता था। और डॉक्टर ने ऑपरेशन भी बोल दिया था। ओके। तो अभी आपको लगता है कि ऑपरेशन की ज़रूरत है? नहीं, बिल्कुल नहीं। ठीक है। आप खुश हैं इस ट्रीटमेंट से? हाँ, माशाल्लाह। आप दूसरे किसी को रेफ़र करना चाहेंगे? हाँ, बिल्कुल, ये बहुत अच्छा है, डॉक्टर साहब बहुत अच्छे हैं और अच्छे से ट्रीटमेंट दे रहे हैं। इनसे मुझे बहुत ज़्यादा इत्मीनान है, सुकून है अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है, शुक्रिया।